हेलो, नमस्ते दोस्तों। एक बार फिर अनिल केसरी योगा में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के सामने पादादिरासन लेकर के आया हूं। प्राणायाम की तैयारी में यह अत्यंत ही सहायक आसन है। इस आसन के द्वारा आपके नासिका छिद्र में बहने वाली श्वास को एक से दूसरी तरफ किया जा सकता है, यानी कि आप चंद्र नाड़ी और सूर्य नाड़ी को अपने हिसाब से आप चला सकते हैं। इसके प्रैक्टिस के द्वारा कुछ देर लगातार इसी स्थिति में बने रहने से दोनों नासा छिद्रों से श्वास प्रवाहित होने लगता है। इससे शरीर में शिथिलीकरण होता है तथा वज्रासन के अन्य सभी लाभ भी आपको स्वतः ही मिल जाते हैं। इस आसन को आप 15 मिनट तक कर सकते हैं। इस आसन के साथ ही साथ अब मैं कुछ घरेलू नुस्खे बतलाता हूं जो आपके रसोई घर में ही उपलब्ध है। यदि आपको सर्दी, जुकाम, खांसी हुआ है तो आप सुबह सुबह खाली मुंह यानी बासी मुंह थोड़ा सा अदरक का रस ले लीजिए और थोड़ा सा तुलसी का रस, इसको गर्म कर लीजिए और उसके बाद उसमें शहद मिला लीजिए। तीनों मिलाकर के आपका आधा चम्मच हो जाना चाहिए और इसे आप सुबह सुबह लें। आप देखेंगे बहुत जल्दी आपका सर्दी, जुकाम, खांसी ये ठीक हो जाएगा। दूसरा उपाय भी मैं बतला देता हूं। हल्दी को दूध में मिला करके गर्म कर लें और इसको चुस्की लेकर के पिए, लेकिन ध्यान रहे कि 1 घंटे तक आप पानी न पिए। यह भी काफी लाभकारी होता है। अभी आजकल सर्दी जुकाम की शिकायत बहुत तेजी से हो रही है। एक बात और मैं बता देना चाहता हूं, यदि आपके गले में इन्फेक्शन है, गले में खराश है, यहां तक कि कुछ गटकने में भी आपको तकलीफ हो रही है, तो एक आप उपाय करें। थोड़ा सा 1 गिलास दूध में हल्दी डाल दें और यदि कच्ची हल्दी मिले तो ज्यादा लाभकर होता है, और उसमें थोड़ा सा देसी गाय का घी मिला लीजिए और खूब बॉयल कर लीजिए। उसके बाद जैसे चाय पीते हैं आप चुस्की ले लेकर के पिए। आप देखेंगे कि 2-3 दिन के अंदर आपकी गले का इन्फेक्शन या गले में खराश, गले में खिचखिच या गटकने में दिक्कत, ये एकदम ठीक हो जाएगा और इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। एक बात थोड़ा सा ध्यान देने की है, कुछ लोग अगर यदि आप ये दूध में चीनी मिलाते हैं तो चीनी न मिलाएं, चीनी के स्थान पे गुड़ मिला लें तो यह लाभकर ज्यादा होगा। तो आइए मैं आप पादादिरासन कैसे करना है यह करके दिखलाता हूं। बड़ा ही अच्छा आसन है। सबसे पहले आप वज्रासन की स्थिति में धीरे से बैठ जाएं। इसके बाद अपनी दोनों हाथों की बंधी हुई मुट्ठी आप अपना इस तरह बांध दीजिए और इसको भुजाओं के नीचे इस तरह अपने भुजाओं के नीचे कांखों से दबा लें। ये कांख से इस तरह, ये देखिए, ये यहां से आपको दिखलाई पड़ेगा। कांखों से इस तरह दबा लें। फिर यथासंभव अपने हाथों का दबाव छाती पर डालें। इस स्थिति में आंख आपका बंद रहना चाहिए और आपका ध्यान अपने सांसों पर रहना चाहिए। कुछ ही देर के अभ्यास के बाद आप देखेंगे कि आपके दोनों नासा छिद्रों से श्वास प्रवाहित हो रही है, जो प्राणायाम के लिए बहुत ही आवश्यक है।
अनिल केसरी योगा आपने देखा। अगले शुक्रवार को 12 बजे मैं एक नए वीडियो के साथ आपके सामने फिर उपस्थित होऊंगा।